आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप भी व्हाट्सएप पर वीडियो कॉल कर रहे हैं, उसमें आवाज़ है वो नहीं जा रहा है, तो आप उसे कैसे ठीक करेंगे वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप अपने व्हाट्सएप से बाहर निकल आइए और सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपने प्ले स्टोर पर जाके सबसे पहले यहाँ पे सर्च करना है व्हाट्सएप। यहाँ नीचे की तरफ सर्च दिखेगा या ऊपर की तरफ, ठीक है। तो यहाँ पे आप डाल दीजिए व्हाट्सएप। सबसे पहला काम आपको क्या करना है, अपने व्हाट्सएप को क्या करना है, अपडेट करना है, ठीक है। कभी कभी ग्लिच आ जाता है, बग आ जाता है, तब प्रॉब्लम हो जाती है। तो यहाँ पे आप सबसे पहले अपने व्हाट्सएप को अपडेट कीजिए। अगर ऑलरेडी अपडेट है तो नेक्स्ट स्टेप फॉलो कीजिए। अपडेट करने के बाद आप यहाँ से बैक आएंगे। उसके बाद आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना है। फ़ोन की सेटिंग में जाएंगे, यहाँ पे ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है। यहाँ पे आपको देखना है ऐप्स करके दिखेगा या फिर ऐप मैनेजमेंट, ठीक है, इस पर क्लिक करना है। ऐप लिस्ट दिखेगा या फिर यहाँ पे आपको दिखेगा मैनेज ऐप, उस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको थोड़ा वेट करना है जब तक ये लोडिंग कंप्लीट नहीं हो जाता है। लोडिंग कंप्लीट होने के बाद आप यहाँ ऊपर सर्च बार पे क्लिक करके यहाँ पे आप डालेंगे व्हाट्सएप, इस पर आपको क्लिक करना है। सबसे पहले इसे आप फोर्स स्टॉप कीजिए, उसके बाद स्टोरेज यूज पे क्लिक करके इसका क्लियर कैच कीजिए, क्लियर डाटा मत कीजिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको दिखेगा मैनेज नोटिफिकेशन, ये नोटिफिकेशन यहाँ से आपको ऑन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा स्टोरेज कैच, जो मैंने बता दिया वो कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन और दिखेगा परमिशंस का। तो यहाँ पे परमिशंस का ही सब खेल होता है। देखो आपकी जो परमिशंस होती हैं माइक्रोफोन की, ये आपको यहाँ पे ऑटोमेटिक डोंट अलाउ हो जाती हैं, तब ये प्रॉब्लम आपको देखने के लिए मिलती है। तो आपको क्या करना है, परमिशंस पे क्लिक करके यहाँ पे जितनी परमिशंस होती हैं, जैसे कॉल लॉग्स की परमिशन है या फिर यहाँ पे आपको लोकेशन की परमिशन है, ठीक है, और यहाँ पे जो माइक्रोफोन की परमिशन, ये सभी परमिशंस आपको इस टाइप से दे देनी होंगी, इस तरीके से, ठीक है, इस टाइप से। और यहाँ पे मैं और भी एक तरीका आपको बताऊंगा इस टाइप से, जैसे मैंने यहाँ पे दे दी है। उसके बाद आपको देखो क्या करना है, उसके बाद आपको एक काम और करना है। आपको ये चेक करना है कहीं आपके फ़ोन का जो साउंड है बंद तो नहीं है। तो यहाँ पे आपको वॉल्यूम अप वाले बटन पे क्लिक करके यहाँ पे वॉल्यूम का जो बटन होता है उसे यहाँ से बढ़ा दीजिए और यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे इस तरीके से सभी साउंड यहाँ से बढ़ा दीजिए आप, ठीक है। उसके बाद देखो क्या करना है, अपने व्हाट्सएप पे क्लिक करना है आपको और यहाँ पे आपको वीडियो कॉल करना है। चलिए यहाँ पे मैं कॉल करके यहाँ पे दिखाता हूँ, एक और आप करते होंगे प्रॉब्लम। अब जैसे मैंने यही चैट ले ली, इस पर मैंने क्लिक किया। अब मैं यहाँ वीडियो पे क्लिक कर रहा हूँ और ये देख सकते हैं कॉल पे क्लिक कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इस तरीके से यहाँ स्टार्ट हो गई है, ठीक है, ठीक है, ये देख सकते हैं स्टार्ट हो गई है। अब यहाँ पे आप क्या करते होंगे, जैसे मैं दूसरे फ़ोन में कॉल उठा लेता हूँ, मैंने कॉल उठा लिया है, ठीक है। अब यहाँ पे आप क्या करते हैं, यहाँ पे इस तरीके से ये देखो म्यूट वाला ऑप्शन, इस पर आप क्लिक कर देते होंगे इस तरीके से, इस तरीके से। तो इस पर आपको हटा देना है इसे, ठीक है, तब बात करना, तब वॉइस आपकी जाएगी, ठीक है, ये देख सकते हैं। तो इस तरीके से। तो वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर शेयर कीजिए। फिर मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।